जब हनुमान जी मुद्रिका गिरा देते हैं और राम नाम का गुणगान करते हैं, तब सीता जी कहती हैं, प्राकृत भाषा भी बोल रहे, चरणामृत भी बरसाते हो, फिर हे अशोक के गुप्त दूत क्यों नहीं प्रकट हो जाते हो। सीता जी कहती हैं कि तुम जो भी हो, मीठी भाषा बोल रहे हो, फिर छुपे हुए क्यों हो, प्रकट क्यों नहीं हो जाते। आज्ञा पाकर मातु की प्रगटे पवन कुमार, जिजकी सीता देख कर रूपवान राकार। हनुमान जी अशोक वृक्ष से कूदकर सीधे माता जी के सामने प्रकट हो जाते हैं। उनका वानर रूप देखकर सीता माता थोड़ी झिझक जाती हैं। तब हनुमान जी कहते हैं, तब कहा इन्होंने, हे माता मैं शपथ पूर्वक कहता हूँ, करुणानिधि ने भेजा है, सेवा में उनकी रहता हूँ। कहते हैं हनुमान मुझको, सुध लेने ही मैं आया हूँ, विश्वास हो जाए आपको इसलिए अंगूठी लाया हूँ। हे माता, मैं सौगंध पूर्वक कहता हूँ कि मुझे भगवान श्री राम ने ही भेजा है। मैं आपकी सुध लेने आया हूँ, आपके विश्वास के लिए ये अंगूठी भी साथ लाया हूँ। हनुमान के वचन सुन मिटा सभी संदेह, दूत जान रघुनाथ का हुआ हृदय से नेह। हनुमान जी के वचन सुनकर सीता जी का सभी संदेह मिट जाता है और हृदय से प्रेम करने लगती हैं। बोली मृत तुल्य अवस्था को, यह मिलन अमृत की धारा है, अथवा हनुमान डूबते को दिखलाई पड़ा किनारा है। सीता माँ कहती हैं कि इस मृत्यु तुल्य अवस्था में तुम मेरे लिए अमृत के समान प्रकट हुए हो। अब फिर कहती हैं, अच्छा पहले यह बतलाओ, वे अनुज सहित अच्छे तो हैं, खरदूषण त्रिशरा संगारक मेरी चर्चा करते तो हैं। सीता जी कहती हैं, हे हनुमान, अब आप ये बतलाइए कि वो अपने भाई सहित अच्छे तो हैं, खरदूषण और त्रिशरा का श्रृंगार करने वाले कभी मेरी चर्चा तो करते हैं। यह सुनकर हनुमंत ने कह जय सीता कांत, सुना दिया सब आदि से अब तक का वृत्तांत। यह सुनकर के हनुमान जी ने सारा वृत्तांत सुना दिया। फिर कहा, नहीं सुध रखते तो सुध लेने को क्यों भेजा है, माँ वहां और कुछ बात नहीं, दिन रात आपकी चर्चा है। जितने दुख आप सह रही हैं उससे दूने वे सहते हैं, जो ध्यान धान रहे बिन पानी के इस भांति दयानिध रहते हैं। हनुमान जी कहते हैं, हे माता, अगर वो आपकी सुध नहीं रखते तो मुझे सुध लेने के लिए क्यों भेजते। हे माता, वहाँ और कोई बात ही नहीं होती, दिन रात आपकी चर्चा होती है। जितने दुख आप सह रही हैं उससे दूने भगवान भी सहते हैं। जैसे धान बिना पानी के रहती है, इसी प्रकार दयानिधि भगवान भी वैसे ही रह रहे हैं। लंका पर रघुकुल का डंका,